क्या आपने कभी सोचा हमें छींक क्यों आती है? नहीं पता तो चलिए जानते हैं। लेकिन उसे जानने से पहले अगर आप इंडिया से हो तो वीडियो को एक लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। अगर आप अदर कंट्री से हो तो कमेंट में जरूर बताना। दरअसल जब भी हमारे नाक में कुछ ऐसे पार्टिकल जैसे डस्ट अदर पार्टिकल घुस जाते हैं और नाक में इरिटेशन करने लगते हैं तो हमारे दिमाग में एक ऐसा सिग्नल जाता है और दिमाग को बोलता है ये पार्टिकल शरीर को नुकसान पहुँचा सकता है, तो इन्हें जल्दी से बाहर निकाल दो। और हमें छींक आ जाती है ताकि वे गंदे पार्टिकल बाहर आ जाए। और छींक इतनी तेजी से आती है कि पार्टिकल दोबारा हमारे पास नहीं आते।